आज हम लोग अल्फाबेट सीखेंगे। क्या सीखेंगे? अल्फाबेट। ए, आप उससे फिंगर डालो। इधर देखो। ए इज फॉर बी, बी इज फॉर सी, सी इज फॉर कैट, डी, डी इज फॉर E is for elephant. F is for Peach. G is for grapes, H is for horse, I is for ink pot. आप आइसक्रीम भी बोल सकते हो। J is for Jug. K is for Kite. L is for Nail. M is for Mango. N is for next, O is for owl. Owl. नाइट बर्ड क्या है आपको टीचर बताई है ना। नाइट बर्ड कौन सा है? Peacock. Owl. Owl. P is for parrot. Q is for Nanny. queen. Cute. R is for Rabbit. मम्मा कल हम घूम इटारवल जा रहे थे तो मुझे लैट मला हुआ दिखा। ओ नो, कोई नहीं। S is for sheep. Sheep. देखो वो T is for tiger. Tiger. U is for umbrella. Banana. W. No. V. Sorry. V is for van. Van. W is for Watch. X is for किन्नी माँ एक दिन मैं कीमत वाला ड्रेस पहनूंगा और बाहर ठंडी होगी और मैं सबको बर्फ बना के फेंकूंगा। अच्छा, अब सिट डाउन। Y is for yak. Z is for zebra. Clap. श्रेयांश ने पूरा डन किया।